Good morning to all of you. I am Acharya Lalit. Today, I am going to teach you the very first lesson of English of class 8, Honeydew, and the topic is The Best Christmas Present in the World, written by Michael Morpurgo. It is a heart-touching story. The narrator buys an old roll-top desk and finds in it a letter written by an English soldier, Jim MacPherson, to his wife, Connie, whom the narrator goes to meet and hand over the letters. It is all about the story. Now, before discussing the text, we shall discuss about the word's meaning. Here are a few words: junk, waste materials, clumsy, awkwardly, scorch marks, burn marks, veneer, a thin layer of plastic, stuck fast, shut tightly, scruples, feeling that makes you hesitate to do something wrong, trenches, long deep holes in the ground where soldiers hide from enemy, parapet, high wall, hurdles, heap, stamping, producing sound from your feet by patting on ground, mingling, mixing, orphan, parentless child, muddled-headed, confused, conservatory, greenhouse, pot-gree, suffused with glow of happiness. Now, let us discuss about the text. The best Christmas present in the world. Before you read, there are some dates or periods of time in the history of the world that are so significant that everyone knows and remembers them. The story you will read mentions one such date and event, a war between the British and the Germans in 1914. Can you guess? You will have to answer. Now, here is the text. I spotted it in a junk shop in Bridgeport. Here I is narrator, and he finds a junk shop in Bridgeport. Bridgeport is a town in England, a market place, a roll top desk. The man said it was early 19th century, means the roll top desk was very old and it looked like that it is early 19th century, and it is made of oak tree. I had wanted one, but they were far too expensive. यहाँ इस कहानी में narrator Bridgeport में एक junk shop में एक roll top desk देखता है जो कि काफ़ी पुरानी है, लगता है 19th सेंचुरी की है, जिसे ख़रीदने की उसकी लालसा रहती है, लेकिन काफ़ी एक्सपेंसिव यानी महंगे होने के कारण वो ख़रीद नहीं पाता है. बट हेयर दिस वन वॉज इन बैड कंडीशन, द रोल टॉप इन सेवरल पीसेज. यहाँ जो रोल टॉप डेस्क है इसकी कंडीशन काफ़ी ख़राब है और वो बहुत पीसेज में बटा हुआ है, टूटा हुआ है. वन लेग क्लम्सली मेंडेड. क्लम्सली मीन्स ऑकवर्डली, नॉट इन अ गुड कंडीशन. स्कॉर्च मार्क्स ऑल डाउन वन साइड, यानी चारों तरफ जला हुआ. इट वॉज गोइंग फॉर वेरी लिटिल मनी, मीन्स ही कैन परचेज इट while paying very few amount.
I thought I could restore it. Here, narrator thinks that I can repair it. It would be a risk, a challenge. There was some doubt in his mind that whether I would be able to repair it or not. But he decided, but I had to have it. Means he decided that I would repair it. I paid the man and brought it back to my workroom at the back of the garage. और वो इसे खरीद लेते हैं एंड उसे अपने घर लेकर आ जाते हैं. I began work on it on Christmas Eve. और क्रिसमस के संध्या पे वो काम करना शुरू कर देते हैं. I removed the roll top completely and pulled out the drawers. यानी नरेटर उस रोल टॉप डेस्क को पूरी तरह से खोल देते हैं और ड्रॉअर को बाहर खींचते हैं. द विनीर हैड लिफ्टेड ऑलमोस्ट एवरीवेयर. प्लास्टिक की जो एक परत है जो डेस्क के चारों तरफ लगी हुई थी वो टूट जाता है, हट जाता है. इट लुक्ड लाइक वाटर डैमेज टू मी. ऐसा लगता है जैसे पानी ने उसे बर्बाद कर दिया हो. बोथ फायर एंड वाटर हैड क्लियरली टेकन देयर टॉल ऑन दिस डेस्क. द लास्ट ड्रॉवर्स वॉज स्टक फास्ट. जो लास्ट की जो ड्रॉवर है वो काफ़ी टाइटली बंद था. आई ट्राइड ऑल आई कुड टू ईज इट आउट जेंटली. उसे खोलने की वो प्रयास करते हैं कि आसानी से खोल सके. इन द एंड आई यूज्ड ब्रूट फोर्स. लेकिन वो खोलने में असमर्थ रहते हैं और उन्हें काफ़ी शक्ति लगानी पड़ती है. ही इन्वेस्ट ह्यूज फोर्स टू ओपन द ड्रॉअर. आई स्ट्रक इट शार्पली विद द साइड ऑफ माई फिस्ट एंड द ड्रॉअर फ्लू ओपन टू रिवील अ शैलो स्पेस अंडरनीथ ए सेक्रेट ड्रॉअर. और जब उसे काफ़ी ताकत लगाकर खोलते हैं तो उसमें से एक सेक्रेट ड्रॉअर मिलती है. देयर वॉज समथिंग इन देयर. ही फाइंड समथिंग इन डैट ड्रॉअर. आई रीच्ड इन एंड टुक आउट अ स्मॉल ब्लैक टिन बॉक्स. देयर इन डैट ड्रॉअर ही गॉट अ ब्लैक स्मॉल टिन बॉक्स सेलो टेप्ड टू द टॉप ऑफ इट. उसके ऊपर सेलो टेप का कवर लगा हुआ है. वॉज अ पीस ऑफ लाइंड नोट पेपर. ऐसा लगता है जैसे कोई नोट पेपर हो. एंड रिटन ऑन इट इन सैकी हैंड राइटिंग. और उस पर अनइम्प्रेसिव राइटिंग के रूप में लिखा रहता है जिम्स लास्ट लेटर रिसीव्ड जनवरी 25, 1915. इट वॉज द डेट मेंशन्ड ऑन द नोट पेपर. टू बी बरीड विथ मी व्हेन द टाइम कम्स. वो उसके साथ ही बरीड हो जाता है. आई न्यू एज आई डिड इट दैट इट वॉज रॉन्ग ऑफ मी टू ओपन द बॉक्स. फर्स्ट ऑफ ऑल द नरेटर थिंक्स दैट इट इज़ नॉट अ गुड वे और गुड थिंग टू ओपन द बॉक्स. बट क्यूरियोसिटी गॉट द बेटर ऑफ माई स्क्रूपल्स. बट उनके अंदर की जो जिज्ञासा है वो बाध्य करता है और वो बॉक्स को खोल देते हैं. इट यूजुअली टच इनसाइड द बॉक्स देयर वॉज एन इन्वेलप. और जब वो बॉक्स खोलते हैं तो उसके अंदर वो एक इन्वेलप पाते हैं. द एड्रेस रीड मिसेज जिम मैकफर्सन 12 कॉपर बीचेज ब्रिजपोर्ट डॉरसेट. उन्हें उस लिफाफे पे एक एड्रेस लिखा हुआ मिलता है नाम के साथ. एंड अनफोल्डेड इट आई टुक आउट द लेटर एंड
अनफोल्डेड इट। लेटर को बाहर निकालते हैं और उसे खोलते हैं। इट वॉज रिटन इन पेंसिल एंड डेटेड एट द टॉप दिसंबर 26, 1914। जब लेटर को खोलते हैं तो उसके ऊपर एक डेट लिखा होता है दिसंबर 26, 1914। Here we shall stop the first lesson. Tomorrow we will discuss the next. Do the comprehension check. We shall discuss further in next class. Thank you.